हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम एक HTML, CSS और JS में ऐप बनाएंगे जो एक म्यूजिक फाइल को प्ले करेगा। ये म्यूजिक फाइल हमारे लोकल स्टोरेज में स्टोर रहेगा। इससे हम किसी ऐप या गेम में साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दीपसिक को ओपन करते हैं और उसको प्रॉम्प्ट दे देते हैं। ये प्रॉम्प्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हमारा कोड तैयार है। अब हम इसको ऐप में कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले हम कोड कॉपी कर लेते हैं और हॉपवेब पर एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। अब हम कोड पेस्ट कर देते हैं और सेव कर देते हैं। अब हमें साउंड इफेक्ट के लिए फोल्डर बनाना है। ध्यान रहे फोल्डर और फाइल्स का नाम कोड से मैच करे नहीं तो हमारा साउंड प्ले नहीं होगा। अब इस फोल्डर में हम अपने साउंड इफेक्ट को ऐड कर देते हैं। इन सभी फाइल्स को कोड के अनुसार रीनेम करना होगा। अब ऐप को टेस्ट करके देखते हैं कि क्या हमारा साउंड इफेक्ट काम कर रहा है या नहीं। तो ये अच्छे से काम कर रहा है। अब इसे हम APK में करके इंस्टॉल कर लेते हैं और फिर टेस्ट करते हैं। तो इस तरह हम किसी भी ऐप या गेम में साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। एक बार फिर याद दिला दी कि अगली वीडियो में हम एक AI चैट ऐप बनाने वाले हैं, तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।